हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल पी के कैटेगरी। कैसे हो आप सभी। तो देखिए फ्रेंड, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर हम आ चुके हैं। तो आपको पता होगा कि इस कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के द्वारा अभी कुछ दिन पहले की ही बात है कि क्लर्क वैकेंसी का जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है न्यूज़पेपर में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के द्वारा दिया गया, जिसमें आपकी 45 नंबर ऑफ वैकेंसी अब की बार रखी गई हैं। तो शॉर्ट नोटिफिकेशन आई होप आप सभी ने चेक किया होगा, देखा होगा और पढ़ा होगा। बात करूं इसके ऑनलाइन फॉर्म की, तो ऑनलाइन फॉर्म का जो आपका प्रोसेस है इस न्यू क्लर्क वैकेंसी का, तो वो आपका 15 मार्च को शुरू होने वाला है। हाँ फ्रेंड, इसका लिंक जो है 15 मार्च को ही एक्टिव होने वाला है और फुल नोटिफिकेशन भी आपका जो है 15 मार्च को ही आने वाला है। तो इस क्लर्क वैकेंसी को लेकर कुछ बच्चों की मेरे पास क्वेरी आई कि सर ये बताइए कि इसमें जो आपने फेज़ 4 में सिलेक्शन इसका बताया, तो इसमें जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो पहले होगा या बाद में होगा? इसमें जो एग्ज़ाम होना है वो सबसे पहले होगा या फिर टाइपिंग के बाद में होगा या फिर टाइपिंग टेस्ट पहले होगा? तो किस तरह से इसका प्रोसेस जो है वो होने वाला है, तो इसी बात पर हम चर्चा करने जा रहे हैं फ्रेंड कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी के द्वारा इस क्लर्क वैकेंसी का वो पहले लिया जाएगा या फिर एग्ज़ाम के बाद में, यानी कि इसमें पेपर पहले होगा या फिर टाइपिंग टेस्ट पहले होगा। तो इसी बात पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, तो अब आप बने रहिएगा हमारे इस कंप्लीट वीडियो में। और हाँ फ्रेंड, जिस तरह से हर वीडियो में आपको बोला जाता है, आपको कहा जाता है कि हर बिग अपडेट पाने के लिए, हर न्यू अपडेट पाने के लिए आप अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें। तो ऐसा इसलिए कहा जाता है फ्रेंड, ताकि हर बिग अपडेट, हर न्यू अपडेट आप तक समय रहते पहुंच सके और आपसे मिस न हो। तो देखिए फ्रेंड, अब बात करते हैं आपकी इस न्यू क्लर्क वैकेंसी के एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले जो आपका इसमें रहने वाला है वो दोस्तों आपका रहने वाला है टाइपिंग टेस्ट। हाँ फ्रेंड, सबसे पहले आपका इस क्लर्क वैकेंसी में टाइपिंग टेस्ट होने वाला है और जिस कैंडिडेट यानी जो कैंडिडेट भी इस टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करेगा तो फिर आपका एग्ज़ाम होगा फ़ेज़ 2 और फ़ेज़ 3 का। हाँ फ्रेंड, फ़ेज़ 2 और फ़ेज़ 3 का आपका एग्ज़ाम होगा, यानी फ़ेज़ 2 फ़ेज़ 3 के लिए वही कैंडिडेट फ़ेज़ 2 और फ़ेज़ 3 का एग्ज़ाम दे सकेंगे जो कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करेंगे। तो ये थी कुछ अपडेट इसके टाइपिंग टेस्ट और इसके पेपर को लेकर। तो जो डाउट आपके मन में बना हुआ था कि पहले टाइपिंग टेस्ट होगा या पहले पेपर होगा, तो वो डाउट आई होप आपका दूर हो गया होगा। तो ये थी कुछ अपडेट। और हाँ फ्रेंड, अब भी आपकी कुछ क्वेरी है, यदि आपको कुछ जानना है, पूछना है, तो आप कमेंट कर दीजिएगा। हमारा जहाँ तक प्रयास यही रहता है कि हर कैंडिडेट का जवाब, हर कैंडिडेट के कमेंट का जवाब समय रहते दिया जाए और हर कैंडिडेट की प्रॉब्लम सॉल्व की जाए। तो ये थी कुछ अपडेट फ्रेंड। तो मिलते हैं किसी बिग अपडेट के साथ, न्यू अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तो इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।